एक छोटे से गांव में अर्जुन नाम का लड़का रहता था, जिसे पतंग उड़ाने का बहुत शौक था। उसकी सबसे प्यारी पतंग थी एक चमकीले नीले रंग की पतंग, जिसका नाम उसने तारा रखा था। एक दिन अर्जुन अपनी पतंग तारा को बहुत ऊंचा उड़ा रहा था। अचानक एक तेज हवा का झोंका आया और पतंग की डोर टूट गई। तारा आसमान में तैरती हुई दूर पहाड़ों के पीछे ओझल हो गई। अर्जुन बहुत दुखी हुआ। उस रात अर्जुन ने सपना देखा कि एक बूढ़ी साधु उसके पास आई और उसे एक छोटा सा पुराना कंपास दिया। साधु ने कहा, ये जादुई कंपास तुम्हें वही चीज ढूंढने में मदद करेगा जो तुम्हारे दिल के लिए सबसे ज्यादा मायने रखती है। बस अपना इरादा साफ रखना। अगले दिन अर्जुन को अपनी खिड़की के पास वही कंपास मिला। उसने तुरंत पतंग ढूंढने का इरादा किया और कंपास की सुई को देखा। कंपास की सुई हिलने लगी और पहाड़ों की ओर इशारा करने लगी। अर्जुन कंपास को लेकर पहाड़ों की तरफ चल पड़ा। कई घंटों तक चलने के बाद वो एक घने जंगल में पहुंच गया। वहां रास्ता बहुत उलझा हुआ था। अर्जुन ने कंपास की सुई का अनुसरण किया। जब भी वो भटकने लगता, सुई सही दिशा की ओर घूम जाती। आखिरकार कंपास उसे एक विशाल पेड़ के पास ले गया। पेड़ की सबसे ऊंची टहनी पर उसकी प्यारी नीली पतंग तारा अटकी हुई थी। अर्जुन बहुत खुश हुआ। उसने एक पड़ोसी की मदद से पतंग को नीचे उतारा। जब वह घर वापस आया तो उसने कंपास को साधु को वापस करने का मन बनाया, पर कंपास गायब हो गया। तब उसे एहसास हुआ कि कंपास जादुई रूप से उसे ये सिखाने आया था कि यदि आपका इरादा सच्चा और स्पष्ट हो तो आप अपने लक्ष्य तक पहुंचने का रास्ता स्वयं ढूंढ लेते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे YouTube चैनल कार्टून एनिमेशन वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें।